I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. हेलो सांग मैंने मु रवि पुणी गोटे न्यू ब्लॉग रे आपण मानक स्वागत करी। आशा करुच्ची आपण मैंने बहुत भलरे थे, मु भी बहुत भलरे अच्छी। सांग मैंने बर्तमान मु आसी पहुँची जाइए केन्दुझर जिले में। केन्दुझर जिले में एक हिल स्टेशन उपर अच्छी जगटर ना हूँ सानघागरा वाटरफॉल। सांग मैंने ये सानघागरा जलप्रपात भितर थिबा प्रत्येकटी जगह आपण को बुले देखी एवं सानघागरार प्राकृतिक सौंदर्य को आपण पाखे पहुँचेबी। जदि वीडियोटी भल लगे चैनल को सब्सक्राइब करदेवे। सानघागरा लिखा होइछि, एटा गेट बाहर। चलतु गेट भितर को जिबा। एटा होछि सानघागरा भितर को जिबा पई मेन गेट टी। बामपटे बाइक पार्किंग पे सुविधा अच्छी। गेट भितर को गला परे कार पार्किंग पे भी सुविधा अच्छी। वेलकम टू सानघागरा गेट रे लिखा होइछि। गेट भितर को आसीबा परे एठी कार पार्किंग पे बहुत बड़ जगह अच्छी। कार पार्किंग पे 50 टका लगे एवं बाइक पार्किंग पे 20 टका लगे। जनक पिछा एंट्री फीस 20 टका अच्छी। जो मानक बोटिंग करिया को पसंद से बोटिंग पे एठी बहुत भल सुविधा अच्छी। बहुत सारा बोट तो फांका थिला, किंतु किछिटा बोट लोक धरी बुलुथिले, एठी बोटिंग करथिले। एपटे बुली देखिली शिवंकर गोटे बहुत बड़ मूर्ति पानी मझिरे बना होइछि। आ पछपटे सानघागरा मध्ये लिखा होइछि। एठी गोटे पार्क अच्छी। समय अभाव हेतु आम एते पार्क रे बुलाबुली कलुनु। आगु चलन जाई देखिबा आ कोन कोन सब जगह अच्छी। Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes. बहुत जगह बुलाबुली पर शेष जगह मंडे आसी पहुँच जाइए। ये हूँ सानघागरा जलप्रपात, जोटा कि केन्दुझर जिले में अच्छी। देखो सांग मैंने केते जोर रे ऊपर पानी खसुचे। बहुत गर्जन कर साउंड कर पानी खसुचे ऊपर देखिए। वर्षा हेले तो ये जगह पूरा फुल हो जाऊ पानी रे। बर्तमान तो वर्षा बंद अच्छे। पत्थर गुड़ाक बुड़े दौथो पानीटा से ऊपर बाहर कि एमती तलू को जाऊँगी। देखो केते खाल अच्छी। पूरा प्राकृतिक पूरा जिनस पूरा सुंदर लगुच जगहटा। बुलाबुली करने पर आपण मैंने निश्चय आसतु ये जगटा को बुलाबुली करने थे। मत तो भारी भल लगे जगहटा बुलिकी। मैंने भिडियोटी शेष करियोटी केमती कौन लगे कमेंट माध्यम मतामत जनइबे। मो चैनल को सब्सक्राइब करदे। रहू सांग मैंने जय जगन्नाथ।